अंधेरे में गूंजती आवाज, अंधेरे में गूंजती आवाज। वैसे मैं भूत प्रेतों में विश्वास नहीं करता हूँ, लेकिन उस दिन जो मेरे साथ हुआ उसको देखकर मुझे इस किस्से को आपके समक्ष रखना चाहता हूँ। एक रात वहाँ पर हम परिवार के 5 सदस्य, मैं, मेरी दादी, चाचा, चाची और मेरा चचेरा भाई थे। और मैं सोफे पे सो रहा था और दादी से बातें कर रहा था, और चाचा, चाची और मेरा चचेरा भाई ऊपरी माले पर बने रूम में सो रहे थे। रात के 10:30 बजे थे। तभी मैंने अचानक देखा कि किसी ने गैलरी की बिजली बंद कर दी है। जिस रूम में हम बैठे थे वो गैलरी से थोड़ा दूर था और मुझे वहाँ से गैलरी में कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। ये पक्का करने के लिए मैंने अपने चचेरे भाई आकाश को आवाज़ दी और दूसरी तरफ मुझे हाँ की आवाज़ आई। मैं चौंक गया कि वो वहाँ कैसे पहुँच गया, क्योंकि उस गैलरी तक सिर्फ हमारे रूम से ही जाने का रास्ता है। मैंने फिर से तेज आवाज़ में उसका नाम पुकारा और इस बार भी वही आवाज़ दुगनी तेज सुनाई दे रही थी। जब मैंने इसे बार बार सुना तो मैंने बिना डरे उस अंधेरी गैलरी में जाने की सोची और ये देखकर हक्का बक्का रह गया कि वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। अब मुझे थोड़ा डर लगने लगा। मैं जल्दी से वहाँ से भागा और मेरे कमरे से होते हुए आकाश के कमरे में गया और देखा कि वो सो तो रहा है। मैंने उसी समय उसे जगाया और गैलरी वाली घटना बताई। आकाश ने कहा कि मैं तो सो रहा था और मैं नीचे तो आया ही नहीं। मैं ये सब सुनकर डर गया। ये सब कैसे हो गया, क्योंकि कोई चोर भी हमारे कमरे में घुसे बिना उस गैलरी तक नहीं पहुंच सकता था। मैंने सोचा ये सब मेरे साथ ही हुआ, लेकिन अगले दिन चाचा ने बताया कि उन्हें भी कभी आवाज़ें सुनाई देती हैं, लेकिन वो ध्यान नहीं देते। कुछ महीनों बाद उन्होंने भी वो घर बेचकर दूसरा नया घर ले लिया। दोस्तों, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो, 2 सेकंड लगते हैं। धन्यवाद।